उड़ते हुए प्लेन में अगर चिड़िया टकरा जाए तो क्या होगा, और क्या इससे पूरा प्लेन क्रैश हो जाएगा? चलो जानते हैं। जब प्लेन हवा में उड़ता है तब इसके इंजन का पंखा बाहर के हवा को अंदर खींचता है। आगे इंजन में होता है कंप्रेसर, यह हवा को निकलने के लिए जगह को कम कर देता है। और आगे जब हवा थोड़ी सी जगह से निकल रही होती है तब जेट फ्यूल इस हवा में आग लगा देता है। इससे बहुत ज्यादा फोर्स जनरेट होती है जिससे प्लेन उड़ता रहता है। वैसे तो एयरपोर्ट में शूटर रहते हैं जो गोली मारकर चिड़िया को उड़ाते हैं और जरूरत पड़ने पर मारते भी हैं, लेकिन कई बार टेक ऑफ के बाद एयरप्लेन का ये इंजन हवा के साथ चिड़िया को भी खींच लेता है। सबसे पहले एयरप्लेन का पंखा चिड़िया के हजारों टुकड़े कर देता है। आगे जाके टुकड़े फंस जाते हैं कंप्रेसर में। ये कंप्रेसर ही इंजन को ठंडा रखता है, लेकिन टुकड़े फंसने की वजह से इसका टेम्परेचर 200 डिग्री पहुंच जाता है। इससे जेट फ्यूल आग पकड़ लेता है और पूरा इंजन उड़ जाता है, लेकिन तब भी बाकी बचे 3 इंजन से सेफ लैंडिंग करवा दी जाती है।